राम राम भाई सारन है। आज ट्रैक्टर में नहीं आ रहा था आवाज में मजा। आज लगाते हैं नली, बनाते हैं इसका मोर। और चलो बनाते हैं इसका मोर, लगाते हैं इस पे नली, फिट करके दिखाते हैं अभी। इसकी मतलब बेटे प्रोसेसिंग पे है काम। ना वन मिस्त्रीस पहले भाई फिट कर रखा था भाई, हो नहीं हो सही से फिट नहीं होया। बस से यार छोड़ दे से हटा इसे अब। यार साउंड में मजा ना आ रहा था भाई। हो पाजी हो रहा था, पाजी बहुत उसकी आवाज ही भैंचो धरती। क्या हुआ भाई? हाँ ना रे, तो इसे टेप पर डाले ना दोबारा एक फिर ये खोल दूंगा। हैं। इसे मत खोल ले, अरे फिर ऐसी हो जाएगा। कस दूंगा ना फिर इसे। अरे फिर ऐसी हो जाएगा ना यो। तो ये ऐसा बढ़ने का भी ना। अरे यार फिर ऐसी हो जाएगा यो तो। अरे दिक्कत ही हुआ ना, ये खिंचा हुआ है। दिखाइए यो ना आ रहा ये है। बहुत इतना चौड़ा है ये आगे से भी। जा यार इतने से भी आता ऊपर चिपका देता ना इसके ऊपर। ये रुक जाएगा, 1 मिनट रुक जा बस तो। लुक चेक करो भाई ऐसा। लुक चेक करो भाई, कैसी लुक आ रही है। नीचे को लेकर जाना है इसे क्लिप को, ऊपर से खींचेगा। फिर लंबा ना रहने का, नीचे खींचूंगा। अच्छा छोटी है ना ली। थोड़ा इधर को कर। तेरे गर्दन हास खिद्दे से टाइट करेगा बिल्कुल यार। सब कटने हैं। मिस्त्री नमन बताते हैं अपना नाम। तोड़ दे इसकी सौ को। भाई ने पूरी जान लगा दी खींचने में इसे। मिस्त्री कहते हैं नमन को। तोड़ दे इसे। तेरे का टायर है भाई, इसमें करेंगे थे जल्दी मॉडिफाई। घिसे हुए देख ट्रैक्टर भी हिलने लगा, कितनी खींचेगा जाओ। जब तक सपना कट देंगे। बिल्कुल फोर सेल बम्पर। भाई बम्पर को भेज रहे हैं इसे, कोई लेना चाहे भाई संपर्क कर ले। टॉप ट्रैक्टर की भाई ने पहले ऊपर नीचे करके लगा रखा था, आपको ऊपर करके लगाया है। देखो इंजन में जान नहीं है पर इस ट्रैक्टर के। आवाज चेक करो भाई, स्टार्ट कर भाई। लुक चेक करो भाई। चल लुक चेक करो भाई यार।
रेस दिए रेस, पीछे को आ रहा है। बिल्कुल भाई मौज में आवाज दे रहा है।